हाय दोस्तों, ये वीडियो में आपको गैस सिलेंडर अंदर गैस स्टोव अंदर सेफ्टी क्या बताता हूँ। लीकेज आंदे, साउंड आंदे, आपको आंच का फायर आंदे, कोई सा भी आंदे, सबको प्रॉब्लम को सोल्यूशन बताते हैं ये वीडियो में। आप क्या करते हैं तो पहले आप रेगुलेटर लगा देना, हमको देखना सील था और रेगुलेटर नया सिलेंडर है। नया सिलेंडर का सील ओपन करना क्या करना होता है, साइड में एक धागा देता है, धागा का हमें थोड़ा खींचना, हमें कोई चाकू का हमें खींच की जरूरत नहीं, सीजर की जरूरत नहीं। इसको निकालने के थोड़ा हमें धागा खींचे करना, साइड में थोड़ा कट हुआ था हमने को सील, ऐसे थोड़ा घट्टू खींचना, घट्टू खींचे के बाद थोड़ा साइड में कट हो गया, बाद में वो साइड में हमने कट हो जाएगा, हमें ऊपर उठाया तो सील निकल जाता। ऐसा आप आसान से निकाल सकते हैं सील को। बाद में क्या करते तो ऊपर कैप आता ना, कैप निकालने थोड़ा तकलीफ पड़ता है, बहुत जनों तकलीफ नहीं सका, पीछे खींचना धागा, पीछे खींचे लॉक ओपन होता, फिर वो आसान से ऊपर उठाना दे, लॉक ओपन हो गया। आप क्या करते हैं, रेगुलेटर हमें फिटअप करना, रेगुलेटर को बहुत जन फिटअप करने नहीं आता, फिटअप करने का तरीका भी आता देखना, अच्छे से प्रेस करके दबा के फिटअप करना, नहीं का तो गैस लीकेज का प्रॉब्लम होता। ओके, ऐसे दबा के फिटअप करना, एक बार फिटअप नहीं से बराबर नहीं होता, बार में आवे एक बार भी हमने ट्राई करना और निकाल कर ऐसे नीचे साइड का खींचना, नीचे खींचना दे, टक्को का सेट हो जाता, करेक्ट रेगुलेटर फिटअप हो गया तो प्रॉब्लम नहीं। ओके, बाद में ऑन करता हूँ मैं रेगुलेटर को, ऑन करना देर हमने गैस ट्रैवल होने का पुश को साउंड आता, साउंड आना दे डरे थे आप होना तो बस उनको चेक कर लेना आप लीकेज क्या था, लीकेज क्या नहीं है, वो साउंड कहीं का था तो नॉर्मल से गैस ट्रैवल होने का साउंड आता, पाइप में जाने का, उसकी वजह से पुश का साउंड आता। आपको होना का तो मैं चूल्हा से लगा के एक बार आपको चेक करके दिखाता हूँ। गैस सिलेंडर ऑन में छे हमने आपको रेगुलेटर, अब स्टोव भी ऑन करके दिखाता हूँ, आज भी फुल रखो हूँ मैं स्टोव का। ओके, अब हमने क्या रखा तो बेसिक प्रॉब्लम क्या आता है तो बोला गैस का पुश को साउंड आता है को बोलते थे, साउंड किधर आता है क्या आता है वो सब बोलते हैं डिटेल से। अब मेन साउंड आने का पाइप करने आता था वो बोलते थे, ये पाइप करने कहीं का था तो अब हमें ऑन करें ना, अब चूल्हा भी लगा के उसकी वजह से हमने गैस हमने ट्रैवल होता था, गैस हमने पाइप में जाता था, उसकी वजह से साउंड आता था का तो जरा साउंड हो हमने को घर पूरा क्लोज था हमने को, उसके लिए हमने क्या करते साइलेंट आइटम को गैस का जाने का साउंड भी हमने को जरा ज़्यादा सुना था। आप मेन क्या करते प्रॉब्लम, हाँ कभी भी याद रख लेना प्रॉब्लम क्या था या तो आपको गैस का लीकेज का बास नहीं रहना, स्मेल आना नहीं, स्मेल आया तो मेन प्रॉब्लम। ओके, स्मेल आया तो क्या भी नहीं, और साउंड आया तो क्या प्रॉब्लम होने होता। ओके, स्मेल चेक कर सकते हैं आप, ये पाइप में हमने जाता है सर गैस का साउंड आता है सब मेन, और साउंड का प्रॉब्लम क्या भी नहीं, मेन स्मेल आना नहीं। ओके, और एक प्रॉब्लम क्या आता था देखना, हमने अगर रेगुलेटर था ना गैस का सिलेंडर का, उसको बंद करना देर हमने क्या कहता बंद हो जाना, थोड़ा क्या होता तो बंद करने के बाद हम लोग गैस का साउंड आता था, उसे साउंड आना नहीं। अब हम बंद करी में बंद करना देर साउंड हम लोग बंद हो जाना, वहाँ पाइप करने साउंड आता है तो आपको क्या है तो उधर हम लोग स्टोव सिलकता है ना, उधर रेगुलेटर फेल हो सका। ओके, याद रख लेना, बंद करे तो बंद हो जाना, ऑन कर दाना होना। अब इधर हम लोग बंद हो गए, हमने को चूल्हा सिलकता नहीं देखना, ऑन में चाहिए गैस स्टोव। ओके, बंद हो गया। अब हमें एक बार ऑन कर दिखाता हूँ, इधर ऑन करना देर हम लोग पुश को साउंड आता है पाइप करने, कहीं का तो गैस जाने का साउंड हो तो गैस जाने का तो ट्रैवल होने का पाइप में उसके वजह से साउंड आता। ओके, मेन हम लोग प्रॉब्लम कहाँ बनाने का तो ऐसा हम लोग चूल्हा सिल गए, यहाँ पर चूल्हा सिलकता है फुल ऑन चाहती है ना। मेन क्या का तो हमें रेगुलेटर बंद करना दे रही, हम लोग बंद हो जाना, ऑन करना दे रही ऑन हो जाना। रेगुलेटर बंद करे के बाद भी हम लोग को चूल्हा सिलकता है तो प्रॉब्लम हो, वैसा जब वो रेगुलेटर फेल हो गया सका, पाइप का प्रॉब्लम क्या भी नहीं, लीकेज का तो है तो स्मेल आना, वो याद रख लेना। बहुत जन को प्रॉब्लम कहाँ आता था कहता रेगुलेटर बंद करे के बाद भी चूल्हा सिलकता था, गैस ट्रैवल होता था, उसकी वजह से आप डरते थे, वैसा है तो रेगुलेटर फेल हो मेन हो। अब तो हमें रेगुलेटर तो परफेक्ट काम करता है, चूल्हा भी सिलकता है, हम लोग बंद करे ना दे बंद हो जाता है, परफेक्ट है। पाइप का साउंड क्या कहता तो पाइप का मेन प्रॉब्लम क्या भी नहीं, वो नॉर्मल से गैस जाने का साउंड हो। ओके, डरना मत क्या अब रेगुलेटर के नीचे साइड और थोड़ा जन प्रॉब्लम आता था, क्या कहता देखना नीचे साइड से हमने साउंड आता था, गैस लीकेज का साउंड आता था, गैस का स्मेल भी आता था। वैसे है था हमने क्या होता मेन हमने को अंदर का था वाशर जाएगा था, वाशर गया तो भी साउंड आता, गैस लीकेज होने का प्रॉब्लम आता। वाशर आप कैसे चेंज करना वीडियो भी करके मैं चैनल में चेक कर लेना, आप आसान से पिन से चेंज कर सकते हैं आप। ओके, मेन आपको वाशर तो प्रॉब्लम होता नहीं का तो आप रेगुलेटर तो फेल होता नहीं का तो पाइप फिटिंग का तो प्रॉब्लम नहीं आता, ऐसा प्रॉब्लम होते। सब वीडियो वगैरह रिपेयर सब कर मैं चैनल में चेक कर लेना गैस स्टोव सिलेंडर के। ओके, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट्स करिए, देखते रहिए क्रिएटिव में फ्री मिलेंगे। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, आपकी क्रिएटिव जर्नी।